हेलो दोस्तों, ये IS 250 2008 मॉडल लेक्सिस है। कस्टमर का कंप्लेंट है कि स्टार्ट नहीं हो रहा है, क्रैंक भी नहीं हो रहा है, इंजन भी नहीं घूम रहा है, बट इग्निशन स्विच ऑन हो रहा है। देखो, इग्निशन स्विच ऑन है, ऑन होता है, लेकिन बिल्कुल इंजन नहीं घूम रहा है। ब्रेक पकड़ने से लाइट जो इग्निशन स्विच का बटन है ग्रीन हो जाता है, लेकिन इंजन क्रैंक नहीं हो रहा है। देखो, ये बिल्कुल ग्रीन हो गया ब्रेक पकड़ने से, लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है गाड़ी। अभी हम इसमें चेक करेंगे सबसे आसान स्टेप। इसके रिले के पास जाएंगे, लोकेशन रिले का बताएंगे, और वहाँ पे इसको रिले से मालूम पड़ेगा कि इसके अंदर क्या मसला है। इसमें इलेक्ट्रिक का मसला है या स्टार्टर का मसला है। इसका रिले, इसका जो स्टार्टर है बहुत मुश्किल जगह में है, उसको उधर से चेक करने में बहुत टाइम लगेगा। इसका स्टार्टर का रिले का लोकेशन, यहाँ पे स्टार्टर के रिले का लोकेशन है। यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे कि इसमें कौन से चीज़ का मसला है, क्या मसला है। आइए इसका पूरा यहाँ पे पता है। ये फ्यूज बॉक्स है, ये ब्लू कलर का जो रिले है, ये स्टार्टर रिले है। यहाँ पे इसमें रिले में 4 पिन है। यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट करंट इसमें देंगे। अगर इंजन क्रैंक हो गया, घूम गया, तो इसका मतलब है कि इसमें कोई इलेक्ट्रिक फॉल्ट है। अगर इंजन नहीं घूमा तो फिर स्टार्टर का मसला हो सकता है। इधर से हम लोग आसानी से इसको चेक कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको मेन चीज़ बताएंगे कि स्टार्टर को कैसा निकालते हैं, क्योंकि स्टार्टर का जगह बहुत छोटी जगह है, तो इसके लिए कुछ भी नहीं खोलना चाहिए। कोई आदमी इसके लिए कंप्रेसर सब कुछ निकालते हैं, क्यों ये 4 व्हील ड्राइव नहीं है। इसमें 4 व्हील ड्राइव, ये देखो बिल्कुल स्पार्क मारता है स्टार्टर, लेकिन कुछ इंजन घूमने की कुछ आवाज़ नहीं है, स्टार्टर का कुछ आवाज़ नहीं आ रहा है। तो इधर से हम लोग मालूम कर सकते हैं आसानी से कि इसका स्टार्टर में प्रॉब्लम है या कोई इलेक्ट्रिक इशू है। तो हम लोगों को मालूम हो गया कि इसका स्टार्टर का प्रॉब्लम है। तो अभी हम लोग बैटरी भी चेक करेंगे। बैटरी तो डेड नहीं है, खैर बैटरी तो सही लग रहा है। बैटरी तो, क्योंकि जंपर के साथ भी मैंने टेस्ट किया, बैटरी 10 वोल्ट है। 10 वोल्ट है, नॉट टू गुड कंडीशन है, लेकिन फिर भी सही है। इंजन थोड़ा बहुत क्रैंक होना चाहिए। तो अभी मैं इसमें सिर्फ मेन पार्ट्स बताऊंगा कि कैसे स्टार्टर को निकालते हैं। ये छोटा सा जगह है, अभी निकाल के दिखाएंगे। यहाँ पे आराम से, इसके लिए कुछ बड़ा चीज़ नहीं खोलना चाहिए। देखो कितने आसानी से बाहर निकलेगा, इसको गौर से देखिएगा। बज़ाहिर लगता है कि यहाँ से नहीं निकलेगा, लेकिन यहाँ से बहुत आसानी के साथ निकलता है। देखो, बहुत आसानी के साथ। ये देखो, इस स्टार्टर यहाँ से निकल गया। उसके लिए आगे कुछ खोलने की ज़रूरत नहीं है। तो अब इसका स्टार्टर चेंज करेंगे। क्योंकि बहुत से लोग ये स्टार्टर खोलने के लिए बहुत कुछ खोलते हैं।
इसमें जो 4 व्हील ड्राइव है उसके लिए तो खोलना चाहिए, क्योंकि उसमें जगह नहीं होता है। तो जब डालेंगे कैसा और निकालेंगे, देखो अब इसमें जब अंदर स्टार्टर को डालेंगे तो ऐसे डालेंगे। ओके, थोड़ा बहुत काम करना पड़ेगा, लेकिन आराम से बिल्कुल ये निकाल सकते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग।